आपने कभी सोचा है कि बिन मौसम बरसात होती क्यों है और इस बिन मौसम बरसात को आर्टिफिशियल रेन कहते हैं। पर ये आर्टिफिशियल रेन होता क्या है? आर्टिफिशियल रेन एक साइंटिफिक प्रोसेस है जिसे क्लाउड सीडिंग कहते हैं। क्लाउड सीडिंग प्रोसेस मैन मेड प्रोसेस है जिसमें मेनली तीन पार्टिकल्स होते हैं, सिल्वर आयोडीज, पोटेशियम आयोडीज और ड्राई आइस। इन सब पार्टिकल्स को स्प्रे किए जाते हैं क्लाउड के ऊपर। छोटे छोटे ड्रॉप्स वाटर के हेवी हो जाते हैं और बिन मौसम बारिश हो जाती है।